Welcome you all to celebrate the 75th Independence Day of India. I warmly welcome Your Excellency, Honorable Member of Parliament, Shri Kishan Kapoorji, and all the dignitaries who have graced this function. India got the independence on August 15, 1947. On this auspicious occasion, we Tibetans in Dharamsala share the joy and pride that this day symbolizes. At the same time, we express our gratitude for unwavering kindness shown by the government and the Indian people. On this remarkable day, I would like to recall the first speech of Prime Minister Pandit Jawaharlal Nehru Ji. He said, "Long years ago, we made the truce with destiny. And the downtime comes,
when the world shall redeem our pledge, not wholly or in full measure, but very substantially. At the stroke of midnight hour, when world sleeps, India will awake to the light and freedom. As we all are aware that the Communist Party of China has forcefully and illegally occupied our country, Tibet, in the year of 1959. However, that unfortunate event in our history manifested into blessing in disguise when the government of India and its kind people offered us a safe sanctuary, freely exercised freedom of speech, religion, cultural tradition, and rights equal to its own citizens. The Tibetan people owe its profound gratitude to your generosity and the kind support. I came to India when I was just 10 years old. I crossed the Himalayas on foot. I clearly remember the feelings as when I reached India, safe and secure feeling, which I will never forget. Like myself, I am sure that every Tibetan who fled to India had the same feeling. Thank you so much, India and its people. I long to serve His Holiness the Dalai Lama and our community, and I am fortunate and thankful to the Tibetan people of Dharamshala for giving me this opportunity. Today, as an elected Tibetan settlement officer of Dharamshala, I am doing my best to serve our two communities with the support from CTA and the local Indian officials. I promise you today that I will do my best to make our Dharamshala a better place to all. Lastly, not the least, I pray for the long life of His Holiness the 14th Dalai Lama, Jai Bharat, Jai Dipu. Thank you so much. Thank you so much. Ranzen topche lo dunju dunga ani shibu kobe gi zego ta mise gi zego ji ja ge yon li ya sun ji shubi be son zan ani ngaz dam sara ne de pemi se yungwe ne ja ga li ya gani che shin tu shi che shin chun ya che du ani tani zego to li ya kundu zo ja ga gi trezo ki to timi Kishin Kabu Cho, the payer, and Kono, Shizung Tandanga to Seguigi and Genking and Kashiji, and the Pepu Hadisha. The Missonza and Yen Pimidi Zungwene, and Gara, Ranzin, Tobatan, Momba, Nazu Pimisolia, Raman Tobia Gitende, Change Du, and Pavasuwene, Tani, Gara, Gara Yumi, Gara Shum, Samolia, and Sandy Shuagi. Any Ranzin Tobe, the Lotus Dungay, Tune, Dinalia, and Gaya Gishu Shiari, and Digas Hamolia, and Chick Gaya Devo, Samolo Kungay Gunshaba, Ranzin Chedu, Sword Lutangay, Digas Hamolia, and Pachinani Pumis, Subshuja, Kransugi, Ludan Nashaba, Tigel Denny, and the Yaga Ranzin Tobe, Nanzu Pumisung and Amy. I was able to get the money. और हिंदी में थोड़ा कमी रहा तो आज भारत का 75वीं साल की पूरा होने का महोत्सव है आजादी का तो इसलिए मुझे भी हिंदी में बात करना ही पड़ेगा तो हम भारतीय हम तिब्बती वैसे भी मैं खुद भारत की आजादी के 19 साल के बाद भारत में ही पैदाइश हुआ तो मैंने तिब्बत को कभी देखा नहीं है तो भारत को ही अपने मातृभूमि मानता रहा हूँ और हमारे जो भाषा है वो भारत से आया देवनागरी से और हमारे धर्म जो है बुद्ध धर्म वो भी भारत से आया तो हमारी सोच दिखने में थोड़ा अलग है तिब्बती है किसी का
आंख छोटा है, किसी का नाक थोड़ा फ्लैट है, मगर है तो सोच तो पूरा भारत का ही है। और परम पूज्य जी हर बार बोलते रहते हैं कि जब हमारे मंदिरों में, मंदिरों को दीवार में जब पेंटिंग लगाया जाता है तो उसी में भारत की पंडितों का वो ड्राइंग्स और स्टैचूज होना चाहिए, क्योंकि भारत का पंडित ने जो रचिता हुआ है उसी को हमारे धर्मगुरुओं आज पढ़ के उसको प्रैक्टिस करते हैं। तो हम दिखने में थोड़ा अलग है, मगर है तो सोच और सारा भारत का। और हम जब से शरणार्थी में आए 1959 में, तब से भारत की सरकार, भारत के वासियों ने और भारत के देश ने हम लोगों को इतना प्यार दिया, जैसे हमको कभी ऐसे नहीं लगा कि हम कहीं और हैं। तो इसके लिए बहुत ही धन्यवाद करता हूँ, बहुत ही आभारी हूँ। और आज आप लोग आज़ादी का महोत्सव सेलिब्रेट कर रहे हैं, और हम लोग भी ये चाहते हैं कि भविष्य में हमारे लोगों को भी फ्रीडम मिले। थैंक यू सो मच। आदरणीय मुख्य न्यायाधीश, तिब्बत माननीय सिक्योंग जी, शिक्षा मंत्री, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, जिलाधीश कांगड़ा डॉक्टर निपुण जी जिंदल, नगर निगम के मेयर श्री ओंकार नहरिया जी, डिप्टी मेयर श्री सरबचंद जी, भूतपूर्व मेयर श्री जग्गी जी, सभी नगर निगम के पार्षदगण, यहाँ तिब्बत सरकार के सभी अधिकारीगण, हमारे जिला के अधिकारीगण और भारतीय और तिब्बती समुदाय के सभी मेरे भाई और बहनों, आज हम अपनी आज़ादी के 75 वर्ष पूरे किए हैं और 76वां हम स्वतंत्रता दिवस मना रहे हैं। हमारे देश के प्रधानमंत्री परमादरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी ने पूरे देश को आह्वान किया है कि हर घर तिरंगा, और ये लक्ष्य रखा है 20 करोड़ घरों में तिरंगा लहराएंगे। मुझे बहुत प्रसन्नता हो रही है, हमारे सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस भी यहाँ आए हैं, उनका भी स्वागत कर देता हूँ मैं यहाँ का स्थानीय निवासी होने के नाते। इनको थोड़ी देरी लग गई क्योंकि कुछ आईपीएस ऑफिसर जो थे ट्रेनी, लगभग 200 यहाँ आज धर्मशाला आए हैं, तो उनका स्वागत करने में इन्हें देरी हो गई। मेरे फ़ोन से इनसे बात हुई थी। हम आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं और आज जहाँ आज़ादी का अमृत महोत्सव हम मना रहे हैं, स्वतंत्रता दिवस पे है, आज मैं अपनी ओर से धर्मशाला के सभी नागरिकों को, तिब्बती समुदाय और भारतीय समुदाय के लोगों को अपनी ओर से बधाई देना चाहता हूँ।
भारत को आज़ादी हमें काफ़ी वर्षों के बाद मिली और इसके लिए भारत को बड़ी कीमत चुकानी पड़ी। और भारत का इतिहास देखें तो बहुत सारे विदेशी आक्रमणकारी जो समय समय पर भारत पर आक्रमण करते रहे और भारत को की लूटपाट करके जिस भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था, जहाँ अंग्रेजी शासन सैकड़ों वर्षों तक लूटता रहा और विदेशी आक्रमणकारी भी यहाँ से काफ़ी लूटपाट करके गए, फिर भी भारत आज पूरे विश्व में एक अपना स्थान बनाए हुए है। मैं ये बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आज हम आज़ादी का 76वां स्वतंत्रता दिवस मना रहे हैं और हमारा तिब्बती समुदाय जो कई वर्षों से यहाँ भारत में आया है और आप भी संघर्ष कर रहे हैं तिब्बत की आज़ादी के लिए और कई सारे नौजवान जहाँ चीन जिसने दमनकारी नीतियों को अपनाया है और चीन के हमेशा विस्तारवादी नीति रही है, पर चीन को अगर विश्व समुदाय के पास चीन की मंशा को उजागर किया है तो भारत ने ही उजागर किया है। और हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने विश्व समुदाय के सामने इस बात को रखा है। चीन जो है आज तिब्बत की संस्कृति को समाप्त करने पर तुला हुआ है। कुछ तिब्बती समुदाय से जब हमारी बात होती है तो वो जब बात करते हैं तो सच में रोंगटे खड़े हो जाते हैं। भारत के साथ भी ये व्यवहार हुआ था जब अंग्रेजी शासक जब उन्होंने जिनका साम्राज्य पूरे विश्व में था और उन्होंने अपने साम्राज्य को बचाने के लिए जब भारत के वो शूरवीर वो ये चाहते थे कि सात समुंदर पार से आया हुआ अंग्रेज भारत में आकर शासन भी कर रहा है और भारत को दो हाथों से लूट भी रहा है, भारत की संस्कृति को खत्म करना चाहता था, उसकी चाल को जब हमारे नौजवानों ने उस समय समझा होगा तो उनकी दमनकारी नीतियों की परवाह न करते हुए उन्होंने अपनी आज़ादी की आवाज़ को बुलंद किया था। बहुत वर्ष लग गए हमारे परम पूजनीय दलाई लामा जी और उनका जो संदेश है, जब यहाँ बच्चे अपना संगीत और नृत्य पेश कर रहे थे उन्होंने भी उनके संदेश की वो झलक में दिखाई दी कि भारत, परम पूजनीय दलाई लामा जी कहते हैं कि भारत हमारा बड़ा भाई है और भारत को गुरु भी मानते हैं। और वो भारत में ये कहते हैं कि भारत में हम अतिथि हैं,
अभी यहाँ के सिक्योंग जो हैं उन्होंने भी कहा कि मेरा जन्म यहाँ भारत में हुआ है, मैं भारतीय हूँ। परम पूजनीय दलाई लामा जी, उनकी जन्मस्थली तो तिब्बत हो सकती है पर उनकी कर्मस्थली भारत है और धर्मशाला है। यह हमारा हमारे लिए गौरव की बात है, हमारे प्रदेश के लिए गौरव की बात है। और उन्होंने जो शांति का मार्ग अपनाया हुआ है और उस मार्ग पर वो चल रहे हैं, आज पूरा विश्व भी, विश्व समुदाय भी ये सोचने पर विवश हो गया है कि तिब्बत के साथ अन्याय नहीं, घोर अन्याय चाइना ने किया, चीन ने किया है। और चीन की तुर्क चालों से अब पूरा विश्व उसको पहचान गया है। मैं अभी आपके यहाँ जो प्रेसिडेंट है उनसे बात कर रहा था कि धीरे धीरे बदलाव हो रहा है और मुझे लगता है, मेरा ये मानना है कि एक दिन वो जरूर आएगा। जैसे हम स्वतंत्रता दिवस यहाँ मना रहे हैं, हम एक दिन इस प्रकार का दिवस तिब्बत पर भी मनाएंगे और तिब्बत का जो ध्वज है वो हम वहाँ फहराएंगे और तिब्बत निश्चित रूप से आज़ाद होगा। वो दिन दूर नहीं, क्योंकि अगर आप इतिहास के पन्नों को पलट कर देखें, विश्व का इतिहास साक्षी है। जो तानाशाह शासक थे और उनकी तानाशाही बड़ी देर तक चल नहीं पाई, वो शासन समाप्त हुए। हमारे सामने उदाहरण है ब्रिटिश का, उनका साम्राज्य पूरे विश्व में था, वो सिकुड़ गए। और चीन जो आज ये समझ बैठा है कि मेरे आगे कुछ नहीं है, उससे ऊपर भी कोई चीज है, वो चीज सबसे बड़ी है, वो ऊपर वाली है और ऊपर जो शक्ति बैठी है वो न्याय और अन्याय का, जैसे हम हमारे यहाँ मुख्य न्यायाधीश भी बैठे हैं, वो हमारे लिए न्याय देते हैं, वैसे एक बहुत बड़ी शक्ति जो है, मैं भगवान के ऊपर बड़ा विश्वास करता हूँ, वो शक्ति जो है एक दिन निश्चित रूप से तिब्बत के साथ न्याय करेगी और तिब्बत जो है वो आज़ाद होगा। और हम भी वहाँ, जैसे हम यहाँ जय हिंद बोलते हैं, जय भारत बोलते हैं, एक दिन हम वहाँ जाकर जय तिब्बत बोलेंगे, ये मेरा पूर्ण विश्वास है। मुझे ज़्यादा कुछ नहीं कहना, मुझे आज के दिन सिर्फ एक ही बात करनी थी जो मैंने की, और इस आज़ादी की लड़ाई के लिए हमारे भारत के बहुत सारे शूरवीरों ने अपने प्राणों का बलिदान दिया। और कहते हैं कि हिस्ट्री रिपीट करती है, वैसे आज तिब्बत में भी जो भारत को करना पड़ा, वहाँ तिब्बती समुदाय के बहुत सारे नौजवान अपने प्राणों की आहुति दे रहे हैं, तिब्बत की लड़ाई के लिए कर रहे हैं। तिब्बत वहाँ, चाइना वहाँ जो कुछ कर रहा है, चाइना निश्चित रूप से एक दिन जरूर झुकेगा। और आज पूरा विश्व समुदाय जो है वो तिब्बत के साथ धीरे धीरे खड़ा हो रहा है और वो आगे
तिब्बत को सब मिलकर हम आज़ाद कराएंगे। इन्हीं शब्दों के साथ आप सब लोगों का यहाँ आप आए और सबका धन्यवाद। जय हिंद। और ख़ासकर सभी तिब्बत के जो यहाँ के प्रेसिडेंट हैं, यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं, चीफ जस्टिस हैं, और यहाँ जो मंत्रिमंडल के सदस्य हैं, आप लोगों ने यहाँ स्वतंत्रता दिवस पर चतुर्वें स्वतंत्रता दिवस पर जो आयोजन किया, उसके लिए आप सबका धन्यवाद। और एक मिसाल और है, जहाँ दो समुदाय इकट्ठे हो जाते हैं, भारत के बहुत सारे राज्य हैं जहाँ दो समुदाय का झगड़ा होता है, बहुत वो हमारे पास कई ऐसे राज्य हैं, पर भारत में एक स्थान ऐसा भी है, हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में जहाँ जहाँ तिब्बती समुदाय और भारतीय समुदाय के लोग वर्षों से इकट्ठे रह रहे हैं, ये भाईचारे की एक मिसाल है, पूरे विश्व के लिए एक मिसाल है। पिछले दिनों हम कुछ सांसद, जिनकी एक छोटी कोई बैठक थी, उस बैठक में हम बैठे थे, तो मैंने ये उदाहरण वहाँ दिया, और वो भी इस बात से बड़े प्रभावित हुए थे। ये तो मैं यहाँ भारत में ही नहीं, पूरे विश्व के लिए एक उदाहरण है कि तिब्बती समुदाय और भारतीय समुदाय किस तरह से उन्होंने अपने भाईचारे को बना के रखा है और सब मिलजुल कर रहते हैं। ये भी एक पूरे विश्व के लिए संदेश है। इसके लिए भी आप सब लोगों का यहाँ तिब्बत के जितने भी अधिकारी और माननीय हैं, उन सबका धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल, जय तिब्बत।